स्वामी जी एक और विषय शामिल कर लेती हूँ। हाँ। बात कैंसर की हो रही है, बहुत गंभीर रोग है स्वामी जी, और इसकी रफ्तार बहुत तेज होने की एक बड़ी वजह ये भी है कि लोग पहले ही स्टेज पे कैंसर को पहचान नहीं पाते हैं, पकड़ नहीं पाते हैं। जैसे कि लगातार अगर खांसी हो रही है तो लोग ये सोचते हैं कि ये टीबी हो सकता है, तो टीबी का टेस्ट करवा लेते हैं, और फिर अगर टेस्ट नेगेटिव आया तो फिर वो रिलैक्स हो जाते हैं। लेकिन लंबी खांसी लंग कैंसर की वजह से भी हो सकती है, ये लोग नहीं समझ पा रहे हैं, और फिर जब दूसरे तीसरे स्टेज पर आ जाती है तो फिर वहां से रिवर्स इसको करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है, और कभी कभी नामुमकिन भी। तो स्वामी जी, खांसी की पहचान कैसे करें कि ये टीबी की खांसी है या ये लंग कैंसर की एक निशानी है? देखो, सामान्य खांसी 3 से 5 दिन में, अधिकतम 7 दिन में खत्म हो जाती है। इससे लंबी खांसी चल रही है तो इसका मतलब आपके फेफड़े बहुत कमज़ोर हैं, आपको टीबी और भी लंबी चल रही है, टीबी टेस्ट नॉर्मल आया और फिर भी खांसी लंबी चल रही है, तो आपको लंग का कैंसर हो सकता है। ये साफ इंडिकेशन है। कोई भी सर्दी जुकाम बुखार आदि 3 से 5 दिन, अधिकतम 7 दिन इनका साइकिल है। उसके बाद बॉडी की जो इनिट इम्यूनिटी है, प्रकृति ने स्वाभाविक रूप से जो हमारे भीतर रोग प्रतिरोधक क्षमता दी है, उससे ये बीमारियां खत्म हो जानी चाहिए। अब जो है, यदि ये नहीं हो रहा है तो एक तो ये अभ्यास करें। चलो बेटियों, सब करो, बहनों माताओं, उष्ट्रासन करते हैं। ये बड़ा जबरदस्त है, भाइयों के लिए भी जबरदस्त है, ये बहनों के लिए ये करना चाहिए। ये लंग कैंसर से मुक्ति दिलाने में मदद करेगा। ये उष्ट्रासन, अर्ध उष्ट्रासन, ऐसे चक्रासन, ये भी बड़ा अच्छा है। लेकिन चक्रासन के लिए इतना संतुलन चाहिए ना कि ये उठा सके और ऐसे नीचे ला सके। जो अब इतना ज्यादा तो हो ना सकेगा, तो कोई बात नहीं। चक्रासन में भी पुशअप्स करवा दिए, भुजंगासन और 5-10 बार ऐसे कर लेना चाहिए। फिर ये धनुरासन कर लेना चाहिए, और फिर सबसे अच्छा है फेफड़े के लिए ना प्राणायाम, भस्त्रिका करें। भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, दूध में हल्दी, सलाजी, च्यवनप्राश, करक्यूमिन गोल्ड, सिस्टोग्रिड डायमंड और ओरोगेट। हमने बहुत ज़बरदस्त परिणाम देखे हैं काकड़ा सिंगी का एक्सट्रैक्ट निकाल के हमने ओरोगेट तैयार किया, और लंग कैंसर में उसका अप्रतिम परिणाम है। प्रारंभिक अवस्था में तो स्वासारी क्वाथ से स्वासारी वटी, स्वासारी गोल्ड ब्राउन कौन सी काम चल जाएगा। अणुतेल ज्योतिषमती से थोड़ा नशे भी कर लें, और प्राणायाम या अनुलोम विलोम ज़्यादा करें, भ्रामरी उद्गीत करें। गोधन अर्क और ये व्हीट ग्रास, एलोवेरा, गिलोय, तुलसी, नीम, हल्दी, व्हीट ग्रास, एलोवेरा, गिलोय, तुलसी, नीम, हल्दी, गोधन अर्क की सप्तामृत है, कैंसर के लिए बड़ा जबरदस्त है। स्वामी जी, अनुलोम विलोम जो है, केवल गोधन अर्क से कैंसर ठीक हो जाएगा। अनुलोम विलोम आखिर के लिए छोड़ते हैं स्वामी जी। अभी तो लोग कह रहे हैं कि उनका वार्म अप सेशन हुआ है, अभी ज़रा पसीना और बहाना है, तो स्वामी जी अभी अभ्यास को ज़रा और अभी आगे बढ़ाते हैं। स्वामी जी देखिए, लंग्स कैंसर की जब बात होती है ना, तो एक ख्याल ये आता है कि स्मोकिंग जो है उसकी वजह से हो रहा है, और स्मोकिंग ज़ाहिर एक बुरी आदत है, लेकिन लोग मानने समझने को तैयार नहीं है। लोगों ने उसके अलग रास्ते भी तलाश कर लिए हैं। कुछ ई सिगरेट टाइप की चीज़ आ गई है, कुछ इसके अलावा आयुर्वेदिक बीड़ी सिगरेट भी आजकल बाजार में बहुत सारी मौजूद है। तो स्वामी जी, क्या ये वाकई ऑल्टरनेटिव है? ये सब काम कर रहे हैं, कुछ बचा रहे हैं या और बिगाड़ ही रहे हैं, या कोई ऑल्टरनेटिव आपकी नज़र में है? देखो, सिगरेट भी जो है आयुर्वेदिक सिगरेट मेरे पास भी प्रस्ताव आया। मैंने कहा भाई, क्यों आयुर्वेद को बदनाम करने में लगे हो? बोले बाबा जी, आप इसकी मार्केटिंग कर दो, हमारे ब्रांड एम्बेसडर हो जाओ। और एक बात तो मैं आज वीडियो भेजने वाला हूँ, रजत शर्मा जी की जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से वो नकली आवाज़ तैयार करके, और कोई शुगर की दवाई बेच रहा है, कोई बीपी की, कोई कैंसर की। अब वो नाम बड़ा है
और लोग बड़ा घोटाला कर रहे हैं। तो ये आयुर्वेदिक सिगरेट, ये ई सिगरेट, ये सब घोटाला है। किसी भी प्रकार का धूम धड़ाका, ये सब आपके फेफड़े को ले डूबेगा। तो मैं एक बात और भी कह रहा था, केवल गोधन अर्क से, केवल व्हीट ग्रास, आंवला, एलोवेरा, गिलोय, तुलसी, हल्दी आदि से, केवल एक चीज से बात नहीं बनेगी। केवल योग से, केवल आयुर्वेद से, केवल नेचुरोपैथी से, केवल उपवास से नहीं, सबका समन्वित प्रयोग करना पड़ेगा। इंटीग्रेटेड ट्रीटमेंट, इंटीग्रेटेड थेरापी, इंटीग्रेटेड योगा प्रैक्टिस, जिसमें यौगिक व्यायाम, आसन, प्राणायाम, ध्यान सब साथ में करेंगे तो कैंसर से मुक्ति मिलेगी। हाँ, मीठा, नमक, अनाज, ये सब और डेयरी प्रोडक्ट्स थोड़े दिनों के लिए। स्वामी जी, आपने जो अभी पैक्ड बताया फूड तो रजत पूरी जी तरह की से बंद आवाज़ करना के पड़ेगा। जरिए कैसे लोगों ये को तो गुमराह पहली किया शर्त जा रहा है, ये इस बात की खबर जो है खुद रजत जी को मिल चुकी है और उन्होंने अपने प्रोग्राम के जरिए लोगों को आगाह भी किया है कि उनका नाम लेकर के अगर कोई गलत बातें फैला रहा है, गलत काम कर रहा है, तो उससे अवेयर रहें और इस पर जो है कदम आगे उठाया जा रहा है और आगे की जो कार्रवाई जो है स्वामी जी इस पर की जा रही है और आपने भी इसका संज्ञान लिया, ये भी अच्छी बात है। लोग अवेयर कानूनी रहें और इस तरह कार्रवाई इसके लिए के करनी पड़ेगी। गुमराह करने वालों से सबको बचने की जरूरत है। तो स्वामी जी, ये जो ऑल्टरनेटिव की हम बात कर रहे थे, असल में ये तमाम लोग जो आयुर्वेदिक सिगरेट या बीड़ी की जो बात हो रही है, वो ये कह रहे होते हैं कि उसमें तमाम जड़ी बूटियां हैं और वो यही कह रहे होते हैं कि उसके धुएं से आपको राहत मिलेगी, सुकून मिलेगा। तो देखो, मैंने कहा ये जो धूम चिकित्सा है या यज्ञ चिकित्सा है या कुछ विशेष द्रव्यों का धूम नस्य, वो भी एक नाक से लिया दूसरे से निकाल दिया, वो अल्पकाल के लिए कुछ आयुर्वेदिक धूम लिए जाते हैं। ये आंशिक सत्य है कि साल में कोई 5-7 दिन ऐसा प्रयोग करता है किसी के निरीक्षण में, तो वो बात समझ में आती है कि वो धूम चिकित्सा की, यज्ञ चिकित्सा की श्रेणी में आता है। लेकिन रोज ये धूम धड़ाका ये ठीक नहीं है, नहीं है, नहीं है। ठीक है, ये यानी अगर आयुर्वेद आपको के भी आदत का विरुद्ध शिकार है, बनाया जा रहा है, मतलब ये विज्ञान कि के वहां भी पर विरुद्ध कारोबार है और सेहत के लिए खतरा है। हाँ जी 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 स्वामी जी। चलिए स्वामी जी, अगला विषय शामिल करते हैं। एक बड़ी परेशानी मोटापा है और लोग ये मानने को तैयार ही नहीं है कि थोड़े वो गोल मटोल हो गए हैं, भारी भरकम हो गए तो क्या हो गया, लेकिन भाई उसकी वजह से आप कैंसर वाले डेंजर जोन में आ रहे हैं और कैंसर का मामला जो है वहां पर सिर्फ प्रिवेंशन ही है, प्रिवेंशन उसका सबसे बेहतर इलाज है। तो एहतियात के तौर पर सबसे पहले अब मोटापा भी कम करना, दूर करना बड़ा ज़रूरी है। तो एक सेशन मोटे लोगों के लिए स्वामी जी, जो वज़न अपना कम करके आपके जैसे दिख पाए, तो क्या कहना उनका? मोटे लोगों के लिए भी और मोटी लुगाइयों के लिए भी। ठीक है स्वामी। ये देसी भाषा में लोग लुगाई बोलते हैं, तो सबके लिए बहुत जरूरी है ये तिर्यक ताड़ासन। ऐसे ये मोटापा कम करेगा। गर्म पानी पिए, वेट गोलें, मेदोहर लें, अश्वगंधा का प्रयोग करें और एक एक अभ्यास को 10-20 बार से लेके 25-50 बार करें। तिर्यक ताड़ासन, फिर ये देखो ये त्रिकोणासन, आज पूरा पैकेज बताते हैं, क्योंकि मोटापा वाले भाई बहनों को 30 से 50% कैंसर की ज़्यादा संभावना है और उससे फिर हार्ट अटैक, उससे फिर डायबिटीज़, उससे फिर बीपी, फिर उससे घुटने कमर में दर्द, बहुत तरह की प्रॉब्लम्स होती है मोटापा से। तो सभी बचे भाई। कुछ लोगों को लगता है वजन ही तो ढो रहे, इसमें क्या है, वजन नहीं ढो रहे, स्वामी जी, आप शर्म आती है लोगों बीमारियों को ढो रहे हो। बहुत लोगों को शर्म आती है जब आप 2 बित्ते के अंदर अपना पेट यूं नाप लेते हैं। जी मेरे तो भाई। मुझे भी आती है शर्म लेकिन थोड़ी देर के बाद फिर नॉर्मल हो जाता है। तो ये तो बात है। देखो, जब किसी पूरी तरह से फिट आदमी को देखते हैं और फिर अपने को उसके साथ तुलना करते हैं तो लगता है अरे ये क्या हाल हो रखा है हमारा। तो ये 10, 20, 25, 50 बार ऐसे अभ्यास करें और थोड़े दिन के लिए अनाज, नमक, मीठा। देखो, जब हम खाते हैं ना
उसी की आदत पड़ जाती है। मैंने तो आहार के ऊपर पिछले 50 सालों में बहुत प्रयोग किया है और करीब 20 साल तो मैं बिना अनाज के रहा हूँ। कितने साल? 20 इयर्स। अब ये बच्चे कह रहे हैं बाबा जी 20 इयर्स रह सकते हैं, तो हम 20 डेज तो रह ही सकते हैं, क्या दिक्कत है? देखो ये अभ्यास ऐसे इतने से ही ये अभ्यास कर लें 100 बार ऐसे, और 2 ही बार खाना, एक बार सुबह 10 से 12 के बीच में, शाम को 5 से 7 के बीच में। ये जो बार बार खाते हैं ना, इससे मोटापा बढ़ता है। खाते क्या, चरते रहते हैं सुबह से शाम तक, चटोरे कहीं के, तो लंबे लंबे श्वास, तो ये चटोरपना छोड़ना पड़ेगा। अब तो हमारी ये सब बेटियां मुस्कुरा रही है, लेकिन ये भी कभी तो गोलगप्पा, कभी जो है यही बोलने वाली थी स्वामी जी। खाने के बाद कभी में फिर शाम पकौड़ा, को लोग कभी गोलगप्पे समोसा। खाने चले जाते हैं। अच्छा स्वामी जी, अब खान पान की बात तो हो ही गई है। बड़ा खतरनाक है।